नॉर्मली यूजली जब हम थेरेपी देते हैं बच्चे को विजन पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट एंड ऑटिज्म रिसर्च सेंटर गुजरात आज के दिन एक नया थेरेपी सेंटर लाने जा रहा है दैट इज द गुजरात बिगेस्ट थेरेपी सेंटर इसमें हमारे पास आमतौर पे हमारे बड़ोड़ा के अंदर और या गुजरात के अंदर भी आप कह लीजिए आमतौर से इन जो हमारे स्पेशल बच्चे हैं ऑटिस्टिक बच्चे हैं डाउन सिंड्रोम है सीपी चिल्ड्रन चिल्ड्रेन है अदर लर्निंग डिसेबिलिटीज या एस एल डी हैं इनके लिए जो थेरेपीज़ हैं वो मात्र तीन से चार थेरेपीज़ अवेलेबल हैं जिसमें ऑक्यूपेशनल थेरेपी है फिजियोथेरेपी है स्पीच थेरेपी है सो फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम वी आर इंट्रोड्यूसिंग फिफ्टी वन प्लस थेरेपीज़ फॉर ऑल दीज चिल्ड्रन न्यूरोडाइवर्जन चिल्ड्रन जिसमें हमारे पास थर्टी प्लस थेरेपीज ऑटिजम को लेके हैं काफ़ी सारी थेरेपीज डाउन सिंड्रोम और सीपी चिल्ड्रन को लेके हैं मोर ओवर वी आर लाइकिंग टू ब्रिंग अप ये जो सेंटर के अंदर हमारे पास ग्यारह डॉक्टर्स वी हैव अ कोर टीम ऑफ इलेवन डॉक्टर्स जो एक साथ हर बच्चे पे काम करेंगे जिसमें क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं कंसल्टिंग साइकोलॉजिस्ट हैं एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं होम्योपैथी फिजिशियंस हैं नैचुरोपैथ्स हैं ताकि ये सब हर बच्चे पे एक हर लेवल का काम हो सके मोर ओवर ये 51 वन थेरेपीज जो है बहुत अफोर्डेबल रेट में लाई गई हैं टेकिंग इन टू अकाउंट कि मार्केट में बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं दे आर वेरी एक्सपेंसिव हर कोई इसको अफोर्ड नहीं कर पा रहा है और एक बच्चे को एक थेरेपी नहीं चाहिए होती हर बच्चे को कम अज़ कम दो से तीन थेरेपी का कॉम्बिनेशन चाहिए और दो से तीन थेरेपी का कॉम्बिनेशन आमतौर पर पेरेंट्स के लिए एक दिन का साढ़े पाँच सौ से सात सौ मिनिमम हो जाता है जो वे ब्रिंगिंग दिज ऑल थेरेपीज एट अ वेरी नॉमिनल कॉस्ट ऑफ तीस से चालीस दिस इज द फर्स्ट यूनिक पार्ट ऑफ हमारा थेरेपी सेंटर जैसे हमने बोला सारे डॉक्टर्स यहाँ पे अवेलेबल होंगे ये जो थेरेपी सेंटर है राइट नाउ वी आर ट्राइंग टू मैच विथ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स कोई भी जर्मनी की बेस पे या कोई भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की अभी तक जो चीजें हमारे सामने आई हमने वो सारी चीजें इंट्रोड्यूस करने की कोशिश यहां पर की है और धीरे धीरे वी आर लाइकिंग टू इंक्रीज दिस थेरेपी पार्ट यहाँ पे ऑटिज्म को लेके हमारे पास एक स्पेशल ऑटिज्म मॉड्यूल है जो हम डॉक्टर पेरेंट पार्टिसिपेशन के साथ पेरेंट्स को कराना चाहते हैं ताकि पेरेंट्स आए इन थेरेपीज़ को समझें और अगर ये पेरेंट्स कुछ थेरेपीज घर पे करवाना भी चाहते हैं तो वो थेरेपीज़ के लिए वी आर प्रोवाइडिंग देम इंस्ट्रूमेंट्स ताकि वो ये चीज़ें घर पे बच्चों को करवाएं और मोर ओवर हमारा जो सिमर इंटीग्रेटेड स्पेशल स्कूल चल रहा है इसके अंतर्गत हम इन बच्चों को थेरेपीज़ विद स्पेशल एजुकेशन विद एकेडमिक एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे काफ़ी बच्चे आज टेंथ इलेवन ट्वेल्थ कर चुके हैं वे आर वर्किंग विद आइनॉक्स वे आर वर्किंग विद अदर मॉल्स अंडर पी एक्ट के अंदर वो जॉब भी कर रहे हैं इसके अलावा हमारे पास हमारे चार बड़ोड़ा के लोकेशन में चार फ्री स्कूल्स चल रहे हैं दैट इज़ अंडर जी फ्री स्कूल्स जो रामदेव नगर वारसिया निज़ामपुरा में ऑपरेटिव हैं जहाँ पे 200 से ज़्यादा बच्चा इसका लाभ ले रहा है दे आर गोइंग फॉर देयर टेंथ एंड ट्वेल्थ थ्रू ओपन स्कूलिंग ये बच्चे अपना टेंथ और ट्वेल्थ करते हैं इसके अलावा जो हमारे स्लम स्कूल्स में बच्चे हैं इनको हम फ्री सैनिटरी पेड्स डिस्ट्रीब्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं विथ मैंसुरेशनल अवेयरनेस एंड एजुकेशन ये स्कूल तो कभी गए नहीं इसलिए इनको मैं साइकिल के बारे में मालूम नहीं पड़ता है तो यहाँ पे हम फ्री सैनिट्री पेड विद दिस एजुकेशन प्रोवाइड किया जा रहा है मोर ओवर ये थेरेपी सेंटर की अगर हम बात कर रहे हैं तो ऑटिज्म रिसर्च सेंटर के अंदर हमारी पूरी कोशिश है कि बाय दो आने वाले वक्त तक इस थेरेपी सेंटर को एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का एक बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ एक ऐसा थेरेपी सेंटर बनाएं जिसमें फीस काउंटर ही नहीं होगा जिसमें सिर्फ रजिस्ट्रेशन काउंटर होगा नो फीस काउंटर एट વિઝન ટ્રસ્ટ છે જે એ સામાજિક કાર્યો સાથે જોડેલી છે અને ઘણા વર્ષોથી આ કાર્ય થઈ રહ્યું છે એમના આ કાર્યની જ્યારે જાણ વડોદરા શહેરને થઈ તો કેટલાક લોકોએ મારા સુધી આ બાબત પહોંચાડી અને મને લાગ્યું કે ત્યાં એમનું જે આ કાર્ય છે તેમની મુલાકાત લેવી જોઈએ તેમના સેન્ટરની મુલાકાત લેવી જોઈએ આજે વડોદરા શહેરના નિજામપુરા વિસ્તારમાં એમના સેન્ટરની અમે મુલાકાત લીધી વિઝન ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટનો એક કાર્યક્રમ આજે રાખવામાં આવ્યો અહીંયા એક ઉદઘાટન પણ છે આ જોતા એવું લાગ્યું કે જે જે નાના બાળકો અમુક કુદરતી આફતોમાં કુદરતી ખોડ કાપડમાં જે પણ છે એ લોકોને આ લોકો સપોર્ટ કરી રહ્યા છે એમને વિનામૂલ્યે સેવાના માધ્યમથી કાર્ય કરી રહ્યા છે બાળકો જે દસમા અને બારમા ધોરણમાં ભણવામાં ખૂબ જ નબળા છે તેમને કઈ રીતે આગળ લવાય કઈ રીતે એમની શક્તિ મજબૂત બને અને ભણવામાં કઈ રીતે આગળ વધે તે વિઝન ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટના તમામ સંચાલકોએ મળીને એક કાર્ય વડોદરા શહેરથી આ કાર્ય ચાલુ કર્યું છે વડોદરા શહેરમાં થતાં આ કાર્યની અંદર તેમને અમે જ્યારે મળ્યા તેમણે કહ્યું કે અમારું એક જ લક્ષ્ય છે કે વડોદરા શહેરથી સમગ્ર ગુજરાતના બાળકોને અમારો આ લાભ મળે અમારી આ સંસ્થાનો લાભ મળે એવા એકમાત્ર સેવાના કાર્યને બિરદાવીને અમે લોકો એમને શુભકામનાઓ આપીએ છીએ અને અમે એમના આ તમામ કાર્યોમાં હર હંમેશા સાથ સહકાર રીતે એમની સાથે રહીએ છીએ